भाई ये क्या करो, भाई ये क्या करो। भाई पागल तो नहीं हो गया तू? व्हाट्स अप गाइस, दिस इज रेहान बैक अगेन विद न्यू वीडियो। सो गाइस, आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज हम आ चुके हैं शावर के साथ। तो भाई देखते हैं, मुझे जुकाम भी हुआ है। तो वीडियो को आप एंड तक देखें। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो को एंड तक देखें। तो हम चलते हैं वीडियो की तरफ। बात तो सुनो मामा। भाई ये क्या, भाई ये क्या, क्या हो गया? क्या मसला है भाई? यार कुछ क्या मसला है? रुमाल पड़ा, रुमाल। नहीं नहीं, रुमाल रुमाल? नहीं है। नो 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 नो। दिखाना यार, एक सेकंड। भाई ये क्या है यार? यार कपड़ा तो दे दो यार, कोई है? नहीं है कोई कपड़ा यार दे दो, यही दिखा दो यार। आप ऐसे कर सकते हैं। अरे यार कोई रुमाल है? रुमाल है यार, कोई देना। रुमाल दे दो यार। हमारे पास है नहीं कोई रुमाल। यार रुमाल ना, यही दिखा दो चलो। यार दे दो यार, रुमाल ही दे दो यार, अल्लाह के बंदे। यार रुमाल ही दे दे ये क्या है? यार। यार दे देना यार, क्या कर रहा है यार? अच्छा मजाक कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, कैमरा लगा। बात तो सुन लो यार, बात तो सुन लो ना। कि डर क्यों रहे हो? मैं तो उनका तो खा दूंगा यार। यार बीमार का तो आप बीमार अल्लाह का वो नहीं होता, दोस्त होते हैं। आप बात तो सुनो। अच्छा मजाक कर रहे हो, देखो तो दुकान साहब, हमको बुखार हो रहा है यार, हमको नजला भी हो यार। यार दे तो सही ना। नहीं पागल हो, पागल क्या हो यार? मुझे जुकाम हुआ है ना। हरकत तो नहीं है यार हरकत क्या है यार? नहीं भाई ये इंसान को यार नहीं अच्छा हरकत क्या? बात तो सुनना दे यार, ये साफ करने दो ना, मेरी नाक आई हुई है यार। नहीं क्या नहीं यार खान साहब, क्या कर रहे हो? अच्छा मजाक कर रहे हैं। अच्छा पानी है खान साहब, वो देखो कैमरा लगा। खाली दे दो यार कोई। क्या हो गया? पागल तो नहीं हो गया? रुमाल तो दे दो। नहीं है तो पागल तो नहीं है? रुमाल तो दे दो, सारे ही आपने तो चूस के रख लिया। क्या करते होते हैं? बात तो सुन। रुमाल दे यार, रुमाल दे इधर। अब रुमाल तो दे दो यार। यार क्या बात है यार, रुमाल नहीं दे सकते आप अल्लाह के बंदे? अबे नहीं है, दे दो यार, रुमाल ही दे दो। अच्छा अबे मजाक कर रहे हैं, वो देखो क्या